कई बीमारियां ऐसी हैं जिनसे लड़ना काफ़ी मुश्किल इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यह बीमारियां पीछा नहीं छोड़ती। बार बार बुखार होना, पेट संबंधी समस्याओं तथा बच्चों की खांसी जैसी बीमारियां कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो पीछा नहीं छोड़ती और कुछ तो ऐसी बीमारियां भी होती हैं जो सालों साल बनी रहती हैं। इस तरह की बीमारियों से पीछा छुड़वाने और जड़ से खत्म करने के लिए अब आचार्य बालकृष्ण ने एक नुस्खा ढूंढ लिया है। आचार्य बालकृष्ण के मुताबिक अपराजित बेल को बतौर औषधि इस्तेमाल करने से बार बार आने वाले बुखार, पेट संबंधी समस्याओं तथा बच्चों की खांसी जैसी बीमारियों को जड़ से खत्म करने में इस्तेमाल किया जा सकता है। आपको बता दें कि अपराजित एक हरे या दुहरे फूलों वाली एक बेल होती है जिसमें सफ़ेद व नीले फूल लगते हैं। ये फूल बहुत सुंदर होते हैं, इस वजह से इनका इस्तेमाल लोग घरों में सजावट के तौर पर भी करते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम क्लाइटोरिया टर्नेशिया है। आयुर्वेद में इसे कई तरह की स्वास्थ्य समस्याओं में बतौर औषधि इस्तेमाल किया जाता है। अपराजित बेल की जड़ का काढ़ा बना लें और इसे पिए। बुखार के लिए यह रामबाण औषधि होती है। प्रसव पीड़ा से राहत दिलाने में अपराजित का इस्तेमाल बहुत असरदार है। इसके लिए प्रसव के दौरान अपराजित की जड़ को धागे में बांधकर गर्भवती महिला की कमर से बांध दें। इससे प्रसव सहज ढंग से संपन्न हो जाता है। बच्चा पैदा होने के बाद अपराजित की जड़ को हटा दें तो अब आपको इस तरह की परेशानियों को सहन नहीं करना पड़ेगा, चूंकि अपराजित बेल करेगी इन सारी परेशानियों का समाधान। तो इसका लाभ उठाएं।